Hello friends, let us talk about chromosomal theory of inheritance, the part of genetics which is very very important for your board examination this year for 12th standard. Let us see. The very first thing I just want to introduce here before I start the chromosomal theory, the concept of experiment or whatever the principle was given by Mendel, it was worked and was completed a bit early, but very late the published of that Mendel's experiment was possible. So this was possible, the publishing of this Mendel's principle was done in 1665, that you can see, sorry 1865 mein Mendel's ka jo experiment tha wo publish hua tha. Publishing mein aaj kal ke condition mein publish hona bahut hi aasan sa process ho gaya hai kyunki conversation aur transportation wo sari cheeze thi. 100 बहुत ही काफ़ी लंबा अर्सा हो गया, लगभग 70 ईयर्स हो गया. 70 ईयर्स पहले, 65 ईयर्स पहले वो कन्वर्सेशन भी बहुत डिफिकल्ट था और ट्रांसपोर्टेशन भी, फिर भी ये पब्लिशिंग 1865 में पॉसिबल हो पाया था. फिर जो एक्सपेरिमेंट जो भी हुआ था, दैट वॉज रिकोगनाइज, द रिकोगनीशन ऑफ द एक्सपेरिमेंट वॉज मेड बाई ह्यूगो डी व्रीज़ एंड टीम, दैट आई हैव एक्सप्लेन यू ऑलरेडी. Hugo de Vries and team worked and it was recognized in 1900 में ये recognized हुआ था. तो यहाँ पे जो तकरीबन 150 साल 170 साल पहले जो publishing हुई थी वो, और 123 साल पहले जो publishing हुई थी वो, उन दोनों में थोड़ा सा variation तो जरूर आया, because there was a big gap between the publishing and recognition of their work. But later on in 1902, Sutton and Bowery, remember these both name, Sutton and Bowery, these two gave the chromosomal theory. So which we have to make a comparison in between Sutton and Bowery, the principle of the chromosomal theory, as well as what Mendel he said. Yahan pe hum comparison kiye hain aur bahut hi easy hai, isko maine rectify kiya hai possibly. सटन बावरी ने क्या कहा था और उसका कंपैरिजन किया है मेंडेल के थियरी से, जो मेंडेल के थियरी में क्या क्या चेंजेज आए थे उसकी बात करते हैं, इन दोनों में डिफरेंसेस की बात करेंगे. लेट अस टॉक अबाउट द मॉडर्न वन, द सटन एंड बावरी क्रोमोसोम्स, क्रोमोसोमल थियरी, सॉरी. दिस सटन एंड बावरी प्री मीन्स प्रिंसिपल. सटन एंड बावरी प्रिंसिपल सेड दैट द क्रोमोसोम्स विच हैव जीन्स दे आर फाउंड इन अ पेयर. Let me show with the help of a diagram. This is a chromosome, and this chromosome is found, or we can draw like this. This is a chromosome which is found in a pair. This is found in a pair. This is a pair of chromosome, you can see. This is found in a pair and therefore it is called homologous chromosome. This is called homologous chromosome. Similar in structure. This is called homologous chromosome. And this chromosome was at that time in 1865, the chromosome was not discovered, and hence the Mendel, he said, he took the name at the place of chromosome. फैक्टर आई हैव मेंशन्ड हियर, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने मेंशन किया है, इसको फैक्टर बताया मेंडेल ने. मेंडेल का एक ड्रॉबैक रहा है, ये एक ड्रॉबैक है मेंडेल का, मेंडेल्स एक्सपेरिमेंट का, जिसमें उन्होंने क्रोमोसोम को फैक्टर बताया था, बिकॉज एट दैट टाइम देयर वाज नो डिस्कवरी ऑफ द क्रोमोसोम पोस्टर. सो दिस इज फैक्टर विच वॉज फाउंड इन अ पेयर एंड इज कॉल्ड एलील, उसको एलील कह दिया. Means the very first connection between Sutton Bowery and Mendel's theory is, Sutton और Bowery ने बताया कि क्रोमोजोम्स जो जिसमें जीन्स होते हैं, क्रोमोजोम के अंदर जीन होते हैं, जीन जो होता है वो यूनिट होता है, सिंपलेस्ट यूनिट, तो जो जीन्स होते हैं वो क्रोमोजोम्स के अंदर होते हैं और वो क्रोमोजोम्स पेयर में होते हैं. यहाँ पे पेयर मैंने बनाया, क्रोमोजोम्स दोनों पेयर नहीं एक जैसे हैं, इनका फिजियो एक्सटर्नल लुक भी एक जैसा मैंने कोशिश किया है बनाने का, तो ये ऑलमोस्ट सिमिलर है, इसीलिए इसको होमोलोगस क्रोमोसोम कहते हैं. तो ये हो गया होमोलोगस क्रोमोसोम, ये होमोलोगस क्रोमोसोम्स हैं.
ये क्रोमोसोम, जैसा कि हम जानते हैं 1865 में मेंडेल ने जब उनका जब पब्लिश हुआ था, उस समय क्रोमोसोम की डिस्कवरी नहीं हो पाई थी, और क्रोमोसोम जब डिस्कवर नहीं हो पाया था तो ऑफ कोर्स ये बात है कि क्रोमोसोम की जगह कुछ होगा। यहाँ पे हियर वी कैन अंडरस्टैंड द स्मार्टनेस ऑफ दैट ग्रेगर जॉन मेंडल। सर ग्रेगर जॉन मेंडल वॉज रियली वेरी इंटेलिजेंट, हु द थिंग्स ही एक्सप्लेन इवन इट वॉज नॉट डिस्कवर्ड एट दैट टाइम। This was a very greatness, big greatness of this Mendel's, and this was what he explained about chromosome when it was not explained discovered at that time. Chromosome जो discovered नहीं था, उसको कह दिया factor. कुछ एक factor था जो काम नहीं कर रहा, जो काम करता है और एक generation से दूसरे generation में जाता है, तो उसको factor नाम दे दिया। वो factor pair में होते हैं और उसको allele कहते हैं। तो chromosomes क्रोमोसोम्स एक्सप्लेन था, सटन बाउरी ने डिस्कवर्ड था उस समय, सटन बाउरी ने उसको कह दिया पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं। वो फैक्टर्स के फॉर्म में बताया था मेंडेल ने, क्योंकि उस समय डिस्कवर्ड नहीं हुआ था क्रोमोसोम, तो उसको कह दिया एलील है, एक्सक्यूज मी। और इसके बाद से ये एलील का फॉर्म एलील बन गया, एलील और होमोलोगस क्रोमोसोम्स हो गया। सेकंड है, होमोलोगस क्रोमोसोम्स गेट सेपरेट ड्यूरिंग गैमेटोजेनेसिस। जैसे मान लीजिए ये इसका गैमेटोजेनेसिस हो रहा है, तो नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स गेट्स हाफ ड्यूरिंग द गैमेटोजेनेसिस, ना मींस वी अंडरस्टैंड द प्रोसेस व्हिच हैपेंस इज कॉल्ड मियोटिक डिवीजन। मियोटिक डिवीजन दैट टेक प्लेस, एंड यू वुड बी नोइंग अबाउट दैट, मियोटिक डिवीजन ऑलवेज डिक्रीज द नंबर, दैट्स व्हाई नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स, एंड दैट्स गेट हाफ एक्चुअली, एंड दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड रिडक्शनल डिवीजन। तो क्रोमोसोम नंबर यहां पे दो है, तो ये जब गैमेट का फॉर्मेशन होगा तो ये एक अकेले हो जाएगा, यहां अकेले हो जाएगा, एक ही क्रोमोसोम रह जाएगा, एक हाफ, मींस दो थे हाफ होके एक ही बच गया, दो क्रोमोसोम से एक ही क्रोमोसोम हो गया, इसीलिए इसको मियोटिक डिवीजन कहते हैं। नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स आर गेटिंग हाफ ड्यूरिंग द गैमेटोजेनेसिस। गैमेटोजेनेसिस मींस फॉर्मेशन ऑफ गैमेट्स। चैप्टर फर्स्ट सेकंड थर्ड में हम लोगों ने गैमेटोजेनेसिस के बारे में पढ़ा है, रिप्रोडक्शन में। तो ये गैमेटोजेनेसिस हुआ, नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स आधे हो गए। सिमिलरली गैमेटोजेनेसिस जब होगा तो फैक्टर्स भी वहां फैक्टर्स जो हैं वो सेपरेट हो जाएंगे। जो फैक्टर्स हैं ये बताया था मेंडेल ने, फैक्टर्स सेपरेट हो जाएंगे, ये दूसरा हो गया। और लास्ट है एलील्स और फैक्टर्स एश्योर्ड इंडिपेंडेंटली। एलील्स या जो फैक्टर होते हैं वो इंडिपेंडेंटली एश्योर्ड हो जाते हैं। एश्योर्ड का मतलब होता है कहीं किसी के साथ एनलॉक कर जाना, भाग जाना। So this assortment will be done, and that's why we have studied the law of independent assortment, where we have seen that any of the character can move along with any of the character. So this is called assortment independently. So they can assort independently, and the chromosome assort themselves independently. Here a small correction is needed. This here I have made wrong information by the mistake. In this Mendel's theory, alleles are factors assured independently. Here we are talking about independently. And here it is the chromosomes assured independently. Chromosomes assort independently. So this is, यहाँ पे chromosomes जो है ना वो independently assort कर जाएंगे, किसी भी chromosome के साथ assort कर जाएंगे, चले जाएंगे, characters बदल लेंगे। Alleles of factors assort independently. Alleles of factors जो है, जैसा कि Mendel ने alleles of factor ही कहा था, याद रखेंगे factor ही कहना एक बहुत बड़ा उनका demerit था, disadvantage था Mendel's का, क्योंकि इट वॉज ही वॉज नॉट एबल टू एक्सप्लेन अबाउट क्रोमोसोम्स, बिकॉज इट दैट टाइम देर वॉज नो डिस्कवरी ऑफ क्रोमोसोम वॉज डन सो फार। सो दिस इज एलील एंड फैक्टर एश्योर्ड इंडिपेंडेंटली। सो दिस इज ऑल अबाउट सटन एंड बाउरी प्रिंसिपल इन कंपेरिजन ऑफ मेंडेल्स थियरी।
it will take 2-3 minutes more to recall all those things once again. Let me bind with it. Genetics का हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस पढ़ रहे थे, जिसमें कि मैंने बताया 1865 में पब्लिशिंग हुई थी. दिस वाज़ द पब्लिशिंग ईयर ऑफ मेंडेल्स वर्क. मेंडेल्स का जो वर्क था वो पब्लिश हुआ था 1865 में, और ह्यूगो डी व्रीज और उनकी टीम ने रिकॉग्नाइज किया था इसको, और रिकॉग्निशन हुआ था 1900. सो रिकॉग्निशन वाज़ डन इन 1900 एंड पब्लिशिंग ईयर ऑफ मेंडेल्स एक्सपेरिमेंट वॉज इन 1865 और 1902 में. ग्रेजुअली 1865 में मेंडेल ने एक्सप्लेन पब्लिश हुआ था, 1900 में रिकॉग्नाइज किया था सटन एंड ह्यूगो डी व्रीज ने, और 1902 में सटन बावरी ने क्रोमोसोमल थियरी दिया था. यही हम लोगों को पढ़ना है. अब सटन बावरी का जो क्रोमोसोमल थियरी है उससे कंपेरिजन कर देते हैं मेंडेल्स थियरी से, चीजें और आसान हो जाएंगी. तो मैंने दो बॉक्सेस बनाए हैं यहाँ पे. ये दो बॉक्सेस जो है, ये दोनों बॉक्सेस डिफरेंशिएट कर रही हैं दूसरे को. तो सबसे पहले मैंने यहाँ लिखा सटन एंड बावरी प्रिंसिपल. द वेरी फर्स्ट लाइन आई हैव मेंशन, क्रोमोसोम्स व्हिच हैव जीन्स और फैक्टर्स इन पेयर. जो क्रोमोसोम्स होते हैं, जैसे क्रोमोसोम है, इसी के अंदर जीन्स होंगे, इसी के अंदर जीन्स होंगे, ढेर सारे जीन्स. एक जीन एक कैरेक्टर ट्रांसक्रिप्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है. तो यहाँ पे एक जीन, कई जीन्स है, वो जीन्स किसके अंदर है, क्रोमोसोम्स के अंदर. वो क्रोमोसोम्स पेयर में होता है एंड दिस इज कॉल्ड होमोलोगस क्रोमोसोम दैट आई हैव मेंशन्ड हियर. जैसा कि हम जानते हैं, क्रोमोसोम वाज नॉट डिस्कवर्ड एट मेंडेल्स टाइम. दैट्स व्हाई ही यूज्ड फैक्टर एट द प्लेस ऑफ क्रोमोसोम्स. क्रोमोसोम्स की जगह फैक्टर बताया, और फैक्टर को बताया कि फैक्टर्स भी पेयर में होते हैं और जिनको क्या कहते हैं, एलील कहते हैं. तो यहाँ पे एलील मेंशन कर दिया. सेकेंड है, होमोलोगस क्रोमोसोम्स गेट सेपरेट ड्यूरिंग गैमेटोजेनेसिस. जब गैमेटोजेनेसिस होता है तो ये क्रोमोसोम है, होमोलोगस क्रोमोसोम्स जो पेयर में होते हैं, ये क्या हो गए, मियोटिक डिवीजन हुआ, और फिर ये हाफ हो गए, क्रोमोसोम्स ही हाफ हो गए. मियोटिक डिवीजन में क्रोमोसोम नंबर हाफ हो जाता है. तो यहाँ पे दो है, यहाँ पे मियोटिक डिवीजन हुआ, इसका तो सिर्फ एक ही रह गया. तो ये मियोटिक डिवीजन से एक क्रोमोसोम गया, इसको गैमेटोजेनेसिस कहते हैं. गैमेट का फॉर्मेशन हमेशा हाफ नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स और हाफ सेट ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं. फैक्टर सेपरेट एट द टाइम ऑफ गैमेटोजेनेसिस. गैमेटोजेनेसिस के वक्त फैक्टर्स भी सेपरेट हो जाते हैं, जैसा कि मेंडेल ने बताया था. दिस वाज द सेकंड एंड द थर्ड वन इज क्रोमोसोम्स अशॉर्ट इंडिपेंडेंटली. आपको अगर याद हो लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट अशॉर्टमेंट, जिसमें हम लोगों ने डिस्कस किया था और देखा भी था, कोई भी कैरेक्टर किसी भी कैरेक्टर के साथ अशॉर्ट कर जा रहा था, वही है क्रोमोसोम्स. कोई भी क्रोमोसोम्स किसी भी क्रोमोसोम्स के साथ अशॉर्ट कर सकता है, और एलील्स भी अशॉर्ट कर जाते हैं इंडिपेंडेंटली. सो दिस इज ऑल अबाउट द क्रोमोसोमल थियरी ऑफ सटन एंड बावरी, व्हिच इज इन कंपैरिजन ऑफ मेंडेल्स थियरी. एंड दीज आर द इंपॉर्टेंट इयर्स व्हिच वी हैव टू रिमेंबर फॉर द बोर्ड एग्जामिनेशन. थैंक यू.